राहुल गांधी यांची भारत जोडो यात्रा सध्या सुरू आहे मेळघाटातील धारणे आणि चिखलदरा या दोन्ही तालुक्यांमधून सुमारे दोन हजार कार्यकर्ते राहुल गांधी यांच्या भारत जोडो यात्रेमध्ये सहभागी होणार असल्याचे तालुकाध्यक्ष महेंद्रसिंह गैलवार यांनी सांगितले खासदार राहुल गांधी यांची भारत जोडो यात्रा दिनांक सोळा नोव्हेंबर ते एकोणवीस नोव्हेंबर पर्यंत विदर्भामधून जात असल्यामुळे दिनांक सतरा नोव्हेंबर ते एकोणवीस नोव्हेंबर पर्यंत मेळघाटामधून दोन हजारपेक्षा जास्त कार्यकर्ते पायी वारीमध्ये खासदार राहुल गांधी यांच्या संवेत चालणार आहेत या भारत जोडो यात्रेच्या माध्यमातून मेळघाटातील आदिवासी बांधवांना खासदार राहुल गांधी यांचा सहवास व त्यांचे विचार ऐकण्याची संधी मिळणार असल्याने आदिवासींमध्ये चैतन्याचे वातावरण निर्माण झालेले आहे हमारे से भारत जोडो यात्रा के लिए हम दो ढाई हजार लोगों को माननीय खासदार जी गांधी इनका भारत जोडो यात्रा में से तीन हजार अपना दो से हजार लोगों को हम ले जा रहे हैं और उसके विषय में पूरे धारणी और चिकलदरा के कार्यकर्ताओं का हमने बैठक बुलाया है कल सभी कार्यकर्ता लोग उपस्थित होने वाले हैं और हम भारत जोड़ो यात्रा में पूरे मेड़घाट के लोग शामिल होंगे यह पत्र परिषदे मध्य महेंद्र सिंह गहलवार तालुकाध्यक्ष सह नाना साहेब भिससे ज्येष्ठ नेते हाजी फईम दयाराम काले संजय लायदे महिला तालुकाध्यक्षा गंगा जावरकर राजकुमार मालवीय राम भिलावेकर चिंताराम राम धुर्वे शेख रफीक शेख मुख्तारह अनेक पदाधिकारी यावेळी उपस्थित होते तस्मीन शेख सुलेमान मेमन जुगल किशोर जयसवाल विदर्भ न्यूज धारणी हमारे कांग्रेस पार्टी के नेता राहुल जी गांधी की जो भारत जोड़ो यात्रा पूरे देश में चल रही है उस यात्रा का उद्देश्य है कि देश में जो तनाव का वातावरण है सांप्रदायिकता का तनाव है विविध धर्मों में असुरक्षाता की निर्माण होने जा रही है ये सब परिस्थितियों को देखते हुए हमारे राहुल जी ने निर्णय लिया कि भारत इस समय भारत जोड़ो की आवश्यकता है इसलिए उन्होंने तीन से साढ़े तीन हज़ार किलोमीटर देश में पैदल चलकर भारत देश को जोड़ने का एक संकल्प लिया है और उस यात्रा में हम लोग मेलघाट से दो से ढाई हजार लोगों को उनके सभा में सेगाव यहाँ ले जाने की हम लोग तैयारी कर रहे हैं उसी उपलक्ष्य में यहाँ हम लोग बैठे